हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन्स न्यूज़ में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे इस असव के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है कनकासव। कनकासव वैद्यनाथ कंपनी का एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। बात करेंगे कनकासव के यूजेस, कॉम्पोजिशन, प्राइस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट की पूरी जानकारी। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे कनकासव असव के होने वाले बेनिफिट के बारे में। कनकासव का यूज़ आप रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स के लिए कर सकते हैं, जैसे दमे की शिकायत, खांसी होना, जुकाम रहना, गले में खराश होना, चेस्ट में कंजक्शन होना, छाती में बलगम का जम जाना, खांसी का पुराना हो जाना। इस सभी तरह के रोगों में आप लोग इस मेडिसिन का, इस आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। कनकासव एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है, एक आयुर्वेदिक दवा है। इसका आपको कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। आइए बात करते हैं अब इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें धतूरा, आधा तोड़ा, यष्टि मधु, यष्टि बीज, भृंगराज, तालिस पत्रा, पिपर लौंगम, लौंग, द्राक्षा, तुलसी, मुलट्ठी और भी काफ़ी सारे आयुर्वेदिक कंपोनेंट डाले गए हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो इस असव का इस्तेमाल 3 से 6 टीस्पून आप दिन में 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं गुनगुने पानी के साथ। आइए बात करते हैं अब इसकी कंपनी के बारे में। तो वैद्यनाथ कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में, तो 125 यानी कि 125 रुपये में आपको ये मेडिसिन, ये सब कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 10 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए बात करते हैं अब इसके साथ होने वाले परहेज के बारे में। तो आपको खटाई, गुड़, तेल, गरम मसाला और बासी भोजन, छाछ, तली हुई चीज़ें, इन सभी का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।